अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू बर्ड्स हाउस। एक बार फिर से प्यारे प्यारे परिंदों के साथ मैं मौजूद हूँ रावलपिंडी कॉलेज रोड बर्ड मार्केट में। और आज हम विजिट करेंगे वारसी बर्ड शॉप का। देखेंगे कि इनके पास कौन कौन से बर्ड मौजूद हैं और ये उनकी क्या क्या डिमांड कर रहे हैं। तो चलें टाइम जाया किए बगैर आगे बढ़ते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अजान भाई, कैसे हैं आप? अजान भी माशाल्लाह से ब्रीडिंग सीजन आने वाला है और माल भी आपने खच्चा खच बढ़ा हुआ है। तो व्यूवर्स के लिए क्या क्या आज लेके आए हैं माशाल्लाह से? सबसे पहले बजट दिखाए। ठीक है जी माशाल्लाह। बजट का बड़ा ब्रीडर जोड़ा आपके व्यूअर्स को 700 रुपए का मिलेगा। ब्रीडर जोड़ा 700 रुपए का जी। सारे बड़े ब्रीडर माशाल्लाह जी, ब्रीडर जोड़े हैं सारे। और आज फार्म लुक स्प्लिट तीनों पड़े हैं, साथ अल्बाइनो स्प्लिट में भी पड़े हैं। अल्बाइनो ठीक है। 2200 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा और फार्म लुक 2500 का जोड़ा। अगर अल्बाइनो का सेल लगेंगे अल्बाइनो कितने का बताया? 2200 रुपए का जोड़ा अल्बाइनो पे सेल लगी है। और पार ब्लू कितने का? 2500 का स्प्लिट। पार ब्लू स्प्लिट इनो 2500 रुपए का जोड़ा है। और बर्ड भी खूबसूरत है। बड़ा ब्रीडर जोड़ा आपके व्यूअर्स को 6000 रुपए का। अल्बाइनो रेड आई का ब्रीडर जोड़ा 6,000 रुपए का ऑफर में। इसका रेट कभी 16,000 था, 10,000 इसका रेट गिर गया और अभी 6,000 रुपए का ये जोड़ा आजान भाई हमारे व्यूअर्स को दे रहे हैं। ये क्रिमिनो का एक ही पीस पड़ा है। क्रिमिनो का एक पीस है जी, 3500 का पीस है जी। इसमें गुंजाइश करेंगे? गुंजाइश 3200 का लगा देंगे आपको। चले वो फिर मौके पे आजान में जो है ना गुंजाइश कर तीनों के 8-7 पीस पड़े में माशाल्लाह। आपके वर्ष को 6000 रुपए का जोड़ा फाइनल दे देंगे। 12000 का जोड़ा 6000। 12,000 का जोड़ा 6,000 में। मुझे फिश पड़ी हुई है, नीचे भी पड़ी है, ऊपर भी दिखा दे भाई। माशाल्लाह जी, इसमें तो बड़ी तादाद। 1800 रुपए का फाइनल जोड़ा मिल जाएगा। 1800 रुपए का जोड़ा। ठीक है माशाल्लाह जी, बहुत खूबसूरत और बहुत बल्क में सामान आपके पास मौजूद है आज। ब्लैक मूव भी पड़े हैं, वो भी 1800 रुपए का जोड़ा। ब्लैक मूव मतलब इस केज में जो परिंदा पड़ा हुआ है 1800 माशाल्लाह जी। ये सारी मतलब हर केज पे आपने ऑफर लगाई हुई है आज तो। ये रोजी को जो क्लाइंट पड़े हैं 2500 का बड़ा ब्रीडर जोड़ा। रोजी कोली ऑफ लाइन 2500 रुपए का ब्रीडर जोड़ा। इसके बाद माशाल्लाह बड़े खूबसूरत पीस नजर आ रहे हैं। लाइन जो बड़े ब्रीडर जोड़े पड़े हैं ये बड़ा अट्रैक्टिव कलर है इनका माशाल्लाह से। 2500 रुपए का जोड़ा माशाल्लाह जी, बहुत खूबसूरत। पेस्टल ब्लू पड़े हैं 1500 रुपए का जोड़ा मिल जाएगा। पेस्टल ब्लू का 1500 रुपए का जोड़ा। इसके अलावा ये कुछ 3-4 पीस पड़े हुए। 3 पीस पड़े हैं, सेल है भाई ने रखवाए हैं। अच्छा अच्छा, ये सेल हो गए हैं माशाल्लाह। कनेरी भी साथ मेल पड़ा हुआ है, नीचे फीमेल पड़ी है। जिस भाई को जोड़ा चाहिए जोड़ा मिल जाएगा, सिंगल पीस चाहिए सिंगल पीस मिल जाएगा। जोड़ा फाइनल 12000 रुपए का। ये फीमेल है जी कनेरे की और ये मेल है। जोड़ा जिस भाई को चाहिए 12,000 रुपए का दान भी देंगे। और चाहिए 8 का और फीमेल 4000 रुपए की मिलेगी। ठीक है जी, मेल 8,000 का और फीमेल 4,000 की मिलेगी। एक ये पेयर पड़ा हुआ का जोड़ा पड़ा हुआ 1500 रुपए के बड़े ब्रीडर पीस भी पड़े हैं माशाल्लाह। आपको पहले दिखाए तो वो पहले क्लच के थे। ठीक है, बड़े 1.5 साल की है। ठीक है, तो ये भी 6000 रुपए। ये भी 6,000 का अजान भाई सिर्फ व्यूवर्स को दे रहे हैं। यहाँ पे वैसे कोई आता तो अजान भाई इसका रेट मतलब 6500 बताते हैं है ना। ये व्यूवर्स के लिए, जो वीडियो देख के आएगा उसके लिए ये ऑफर है जी, उसको और भी मुनासिब कर देंगे अजान। 10,000 का पीस 20,000 का जोड़ा 10,000 का पीस है और 20,000 का जोड़ा है माशाल्लाह जी। इनके रेट का वैसे मुझे आइडिया नहीं है। तो एक पीस का 15-16 एक पीस 15-16 हज़ार का था पहले और अभी माशाल्लाह 10,000 का है। और सिर्फ आपके व्यूअर्स के लिए ठीक है जी, सिर्फ हमारे व्यूअर्स के लिए। ये ब्लू क्लाइंट का जोड़ा पड़ा है, पिछले का ब्लू क्लाइंट का जोड़ा 6000 रुपए का मिल जाएगा। 6,000 का मिलेगा। ऊपर एक ये वायलेट पेल फेलो पड़ा है, ठीक है, और ब्लू साथ ये आपको 13,000 रुपए का पीस मिल जाएगा। 13,000 का पीस है। ये ग्रीन ऑफलाइन पेल फेलो आपने पहले नीचे ग्रीन पेल फेलो दिखाया था, ये ग्रीन ऑफलाइन है। ये 13,000 का पीस है, 26,000 का जोड़ा है। तो मौके पे कोई गुंजाइश करेंगे? कर देंगे इंशाल्लाह, 1000 रुपए और छोड़ देंगे। ठीक है। ये भी ब्लू और वायलेट के पीस पड़े हैं 13,000 रुपए का पीस, 26,000 का जोड़ा मिल जाएगा। 13,000 का पीस है और 26,000 का जोड़ा है माशाल्लाह जी। बहुत ही खूबसूरत बर्ड आज अजान भाई के पास मौजूद है। इसके अलावा कुछ और पीसेस भी है, वो भी आपको दिखाते हैं। 5-6 पीस पड़े हैं, 1200 का जोड़ा मिल जाएगा। ठीक है, ग्रीन फिशर 1200 का जोड़ा है। और ये ब्लू फिशर और साथ रोजी कोली पड़े हैं, ब्लू फिशर 1800, रोजी कोली 2500 का जोड़ा मिल जाएगा। ठीक हो गया, ब्लू फिशर 1800, रोजी कोली 2500 का जोड़ा। और माशाल्लाह एक ये और वो का पेयर पड़ा हुआ है, ब्रीडर पेयर है।
2000 रुपये का पेयर आपको यूज को दे देंगे। पोगो का ब्रीडर पेयर 2000 का। एक ये ऊपर है ये किंग साइज पड़ा 1500 का पेयर मिलेगा। माशाल्लाह जी, किंग साइज 1500 का पेयर। ये दो भाई जोड़े और पड़े हैं किंग साइज के रेड है। ये भी 25 वाला पेयर आपको वर्ड को 1500 में। 2500 वाला पेयर 1500 में सेल लगी जी, 2500 वाला पेयर 1500 में। और ये एग्जीबिशन है, ये आपको वर्ड को 3000 रुपये का मिल जाएगा। एग्जीबिशन का पेयर 3000 का मिलेगा जी। माशाल्लाह जी, बहुत ही खूबसूरत पीस है और बहुत ही मुनासिब रेट है अजान भाई के। उम्मीद करते हैं कि आपको जो हमारे बर्ड्स हैं वो पसंद आए होंगे और आप ज़रूर अजान भाई की शॉप का विजिट करेंगे। अजान भाई से अजान भाई का नंबर लेते हैं ताकि आपको आसानी हो अजान भाई से रब्ता करने में। जी जी बिल्कुल जी। तो कार्गो भी करवा देंगे माशाल्लाह जी। ये कॉलेज रोड पे पहली दुकान है जो आपको हर जगह पे कार्गो भी करवा देंगे इजीली। और माशाल्लाह जो बर्ड दिखाएंगे आपको ये वही देंगे। अगर आपको कोई कंप्लेन होती है तो हमारे कमेंट सेक्शन में आप कंप्लेन कर सकते हैं। वैसे कंप्लेन तो आती नहीं है, तो इंशाल्लाह आपको जो चीज़ चाहिए होगी वही मिलेगी, अजान भाई वही देंगे। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें